पंजाब सरकार ने राज्य की सड़क व्यवस्था को सुधारने के लिए 2436 करोड़ रुपए का बजट मंजूर किया है। इस बजट का मुख्य उद्देश्य ग्रामीण और शहरी इलाकों में सड़क मरम्मत और नए निर्माण कार्यों को तेज करना है। राज्य के सार्वजनिक कार्य विभाग PWD ने प्राथमिकता के आधार पर उन सड़कों की सूची बनाई है जो सबसे खराब स्थिति में है। इसके अलावा यह बजट सड़कों पर यातायात सुगमता बढ़ाने और दुर्घटनाओं को कम करने के लिए उपयोग में लाया जाएगा। सरकार का दावा है कि इस कदम से राज्य के आर्थिक विकास में भी सुधार होगा, क्योंकि बेहतर सड़कें व्यापार और परिवहन को बढ़ावा देंगी।